मेरी जान, कदी भी ना फुल बख्शायो जियान, कदी भी ना फुल बख्शायो जियान, तू कै मेरी जा मुबारक खुदा है, तू कै मेरी जा मुबारक खुदा है, तू आ कै मेरी जा, तेनू चंगिया चीजा नल ओ घर जानदा, तेनू चंगिया चीजा नल ओ घर जानदा, तेरी उम्र नू खुशी बख्शदा है, तेरी उम्र नू खुशी बख्शदा है, तू आ खै मेरी जान, अकाबांदे वांगर तेनू जोर दे के, अकाबांदे वांगर तेनू जोर दे के, ओ तेरी जवानी नू करदा नया है, ओ तेरी जवानी नू करदा नया है, तू आ खै मेरी जा, तू आ खै मेरी जा मुबारक खुदा, तू आ खै मेरी जा मुबारक खुदा है, के ओ सदा ही ना पवित्र सदा है, के ओ सदा ही ना पवित्र सदा है, तू आ खै मेरी जा। आंटी जी आवाज नहीं आ रही। Thank you, Heavenly Father, for this wonderful opportunity displayed from Lord. We enter into your courts with the praise, into your gate with the thanksgiving, O Lord, Father. In the mighty name of Lord Jesus Christ, Father, thank you for all of us, Lord. Your blessing be upon all of us, Lord. Pour down your spirit onto us. Holy Spirit, come and take charge. Your church is present, say, Lord, and let these people, let our worship goes up and your spirit come down, O Lord. We continue to worship and glorify name. Thank you for everything, Lord. Father, we rebuke and announce this, the severity of the weather. We rebuke the wind. We rebuke the cold. We rebuke the coldness, and we rebuke the rain and rebuke the side effect of this weather, Lord. We rebuke all the sore throat and coughing and everything, all the effect of the weather. We rebuke and announce in the mighty name of Lord Jesus Christ. We need your healing, Lord. Let the sore throat, all the sore throat be healed. People are, many peoples are out there who are sick and suffering. We pray for that you have mercy and let them heal supernaturally. Let no side effect of the cold and the weathers and the winds will affect on the people's life, Lord. Let the life go smooth and effective, Lord. And Father, we continue to pray for, Father, that you bless us all and bless all of our hearts, and we continue to pour your spirit so we all worship you with the truth in the spirit. We are asking that, Father, that you grace be with us all and your mercy be with us all, Lord. Once again, Father, we praise and honor and glorify your name, Lord. We're asking, Father God, that you come and take a charge and let this church go smooth and effective. And we are asking all that in the mighty name of Lord Jesus Christ. Amen. अभी हमारे साथ पास्टर फियाज अमीन ने हमें ज्वाइन किए. हम सिस्टर कार्मलीना और पास्टर फियाज से कहेंगे कि वो खुदावंत की वर्षिप प्रस्तुति में कोई गीत गाएं.
फैज भाई आप कोई गीत गाएं। अच्छा सिस्टर जी, एक मिनट, जरूर गाएंगे, जरूर 36। अभी महीना तो दूर है, मैं शुरू करता हूँ। गुस्से नाल नजेड़ की मैनू ऐ खुदा, जोश विच अपने कहर दे रब्बा देवी ना सजा। गुस्से नाल नजेड़ की मैनू ऐ खुदा, जोश विच अपने कहर दे रब्बा देवी ना सजा। तेरे गुस्से नाल तन मेरा बीमार, तेरे गुस्से नाल है तन मेरा बीमार, हड्डियां बे आराम है रब्बा मैं गुनाहगार, हड्डियां बे आराम है रब्बा मैं गुनाहगार। मेरे सिर तो लंघ गए मेरे सब गुनाह, मेरे सिर तो लंघ गए मेरे सब गुनाह, एडे भारे होए रब चुके जान देना, एडे भारे होए रब चुके जान देना। मैनू तेरा तीर हूं लगा कारी है, मैनू तेरा तीर लगा कारी है, मेरे ते हथ तेरा बड़ा भारी है, मेरे ते हथ तेरा बड़ा भारी है। मैं बेताब हो गया पीठा जांदा हाँ, मैं बेताब हो गया पीठा जांदा हाँ, दिल है रोंदा रहंदा रब्बा मैं चलांदा हाँ, दिल है रोंदा रहंदा रब्बा मैं चलांदा हाँ। या रब मेरा शौक है तेरे ही हजूर, या रब मेरा शौक है तेरे ही हजूर, मेरा आहे मारना रब्बा तेथो नहीं दूर, मेरा आहे मारना रब्बा तेथो नहीं दूर। गुस्से नाल न झेड़की मैनू ऐ खुदा, जोश विच अपने कहर दे रब्बा देवी ना सजा, जोश विच अपने कहर दे रब्बा देवी ना सजा। आमीन, प्रेज द लॉर्ड, आमीन, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। Psalm 164 say, praise the Lord, O my soul. I will praise the Lord as long I live. I will sing praise to the to my God all in my life. Thank you, Heavenly Father. We continue to praise the Lord, that we continue to worship and we praise Father, Son, and the Holy Spirit. Many have joined us, many have not joined us. We continue to pray for your blessing be upon all of us, Lord.
Father, we're asking, Father, let this church be accepted, the church worshiping and praising in a word of God we are about to hear, Father, be accepted in the throne of grace, Father. We continue to praise and honor, glorify the name of Jesus in the mighty name of Lord Jesus Christ, that worship the Father, Son, and the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. In the darkness we were waiting without hope, without light, till from heaven you came running, there was mercy in your eyes. To fulfill the law and prophet, to a virgin came a word, from throne of endless glory to a cradle in the dirt. Praise you, Father, praise you, Son, praise you, Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise be forever to my King of kings. Hallelujah, Father, hallelujah, Son. Hallelujah, Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise be forever to my King of kings. To reveal the kingdom coming, to reconcile the lost, to redeem the whole creation, Jesus, you did not despise the cross. Knowing in your suffering, Jesus, you saw the other side. Knowing this was our salvation, our sake, you, Jesus, died. Praise you, Jesus, praise you, Son, praise you, Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise be forever to my King of kings. Thank you, Father, thank you, Son. Thank you, Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise be forever to my King of kings. Hallelujah, Father, Son, and the Holy Spirit. Father, thank you for your holy presence here, Lord. Father, we honor your name that you are the mighty one, mighty Savior, our Heavenly Father, loving, kind, gracious, merciful Father. Father, thank you. We continue that you pour your mercy upon, to have mercy upon, shower your mercy upon all of us, Lord. And Father, we rebuke and renounce the enemy's evil plan or any kind of plans against your children's love. We rebuke and renounce and trample over in the mighty name of Lord Jesus Christ. Father, we are asking that you continue to pour your spirit on to speak unto Holy Spirit. You are welcome here, Lord. We're asking, Father, take the charge, and we continue to worship the Lord, and I will ask प्रोबल आप खुदावन की प्रस्तुति में कोई गीत गाएं प्लीज जी तेरी प्रस्तुति करने को तेरे चरणों में आए हैं तेरी प्रस्तुति करने को तेरे चरणों में आए हैं बादशाह के कदमों में सर अपने झुकाए हैं तेरी प्रस्तुति करने को तेरे चरणों में आए हैं तेरी प्रस्तुति करने को तेरे चरणों में आए हैं मेरी बदियों को माफ है करता मेरी बदियों को माफ है करता खून अपने से साफ है करता मेरी बदियों को माफ है करता
खून अपने से साफ है करता मुझे अपना बनाने को, उसने बाजू फैलाए हैं मुझे अपना बनाने को, उसने बाजू फैलाए हैं बादशाह के कदमों में, बादशाह के कदमों में सर अपने झुकाए हैं तेरी प्रस्तुति करने को, तेरे चरणों में आए हैं तुझे तन्हा न छोड़ूंगा, तुझे तन्हा न छोड़ूंगा, मुँह अपना न मोड़ूंगा, तुझे तन्हा न छोड़ूंगा, मुँह अपना न मोड़ूंगा, हर कदम पे यीशु ने अपने वादे निभाए हैं, हर कदम पे यीशु ने अपने वादे निभाए हैं बादशाह के कदमों में, बादशाह के कदमों में सर अपने झुकाए हैं तेरी प्रस्तुति करने को, तेरे चरणों में आए हैं तेरी प्रस्तुति करने को, तेरे चरणों में आए हैं तेरे चरणों में आए हैं तेरे चरणों में आए हैं। अमीन अमीन हालेलुया। फ्रोवल आप वर्शिप को जारी रखें, मारिया है मारिया से भी कहें कि वो वर्शिप करें, मारिया से नहीं कहा जाना उसकी तबीयत ज्यादा खराब है। अच्छा चलिए हम खुदावन की प्रस्तुति करेंगे, प्रभु के साथ मिलकर खुदावन की प्रस्तुति को जारी रखेंगे जी। हर मुश्किल परेशानी यीशु दूर करेगा, हर मुश्किल परेशानी यीशु दूर करेगा, तुम जब भी दुआ मांगोगे, तुम जब भी दुआ मांगोगे वो जरूर सुनेगा, हर मुश्किल परेशानी यीशु दूर करेगा, हर मुश्किल परेशानी यीशु दूर करेगा, छोटा बनेगा जो भी बड़ा वो ही बनेगा, छोटा बनेगा जो भी बड़ा वो ही बनेगा, जो जमीन पे बैठेगा उसे तख्त मिलेगा, जो जमीन पे बैठेगा उसे तख्त मिलेगा, तुम जब भी दुआ मांगोगे, तुम जब भी दुआ मांगोगे वो जरूर सुनेगा, हर मुश्किल परेशानी यीशु दूर करेगा, हर मुश्किल परेशानी यीशु दूर करेगा, रूह के फलों से खुद को नहीं जो भी भरेगा, रूह के फलों से खुद को नहीं जो भी भरेगा, फिर आग की उस झील में वो जरूर जलेगा, फिर आग की उस झील में वो जरूर जलेगा,
तुम जब भी दुआ मांगोगे, तुम जब भी दुआ मांगोगे वो जरूर सुनेगा। हर मुश्किल परेशानी यीशु दूर करेगा, हर मुश्किल परेशानी यीशु दूर करेगा, यीशु दूर करेगा, यीशु दूर करेगा। आमीन। Amen. Praise the Lord. Beshak Khudam Yesu Masih, a powerful name, and everything is in His hand, and He is the one who takes care of everything, Lord. God is in control, and in His name, everything goes away, Father. We praise and honor and glorify our Lord Jesus Christ, that who is and who is to come, and who is coming very soon. We continue to praise His name. हमारे उससे पहले कि मैं वर्शिप को जारी रखूं, मैं पास्टर सदीक हमारे साथ हैं, हम उनसे कहेंगे कि वो इस मीटिंग के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी की दुआ करें, और हमारे जितने पार्टिसिपेंट हैं हम सब के लिए बरकत चाहे, और जितने जैसे भी उनको खुदावंद का रूह गाइड करता है वो खुद इस मीटिंग में दुआ करें। आइए हम डेजी के साथ मिलकर दुआ करेंगे। खुदा बाप, तेरी शुक्र गुजारी करते, तेरी सताइश, तेरी तारीफ करते, तेरे पाक मुबारक कदमों में आते हैं। तूने खूबसूरत वक्त हमारी जिंदगी में बख्शा कि आपके लोगों के साथ मिलकर आपकी शुक्रगुजारी करें, आपकी तारीफ करें, क्योंकि आप ही हम दोस्ताइश के लायक। खुदा जिंदा, खुदा के बर्रे, हमारे निजात दहिंदा, हमारे बचाने वाले, छिड़ाने वाले, रहाई देने वाले, जिंदगी देने वाले मालिक खालिक है। आपकी शुक्रगुजारी करते आपके कदमों में आते हैं। खुदामद जितने लोग खुदाम तेरी हजूरी में झुके हैं, खुदामद सबकी महिमाई हफाजत करना। खुदामद अपने आप को भी तेरे हाथ में देते हैं, खुदावंद तेरे खादम को तेरे हाथ में देते हैं। खुदावंद बड़ी मदद सहायता रहनुमाई करना, जितनी देर तेरी हुजूरी में ठहरे रहे, तेरे रूह का अबर जहां ठहरा रहे, चलता फिरता नजर आए खुदावंद, क्योंकि तू भला खुदावंद, तेरी शफकत अबदिया, तेरी वफादारी हमारे साथ पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। कुदरत से बड़े अजीम खुदावंद, आज तेरी कुदरत अजीम काम करे खुदावंद, तेरी शुक्रगुजारी मिल करके करते खुदावंद पाखदा, क्योंकि तू अजीम खुदा है, अजीम काम करता है, भलाई भलाई करना जानता है। मालिक आपकी शुक्र गुजारी करते हैं, आपकी वफादारियों के लिए खुदावंद आपकी शुक्र गुजारी करते हैं। खुदावंद हर बात के लिए आपकी शुक्र गुजारी करते हैं, हमारा बोलना चालना उठना बैठना सब कुछ तेरी पाक मर्जी के मुताबिक हो खुदावंद। जितनी देर तेरी हजूरी में ठहरे रहे खुदावंद, हम सबों को छूना, ब्लेस करना, अपने जलाल और गवाही के लिए इस्तेमाल करना खुदावंद, तेरी शुक्र गुजारी करते शुरू से आखिर तक तेरा हाथ चाहते हैं खुदावंद, अपने कभी हाथ को बढ़ाए रखना खुदावंद। हम कम होते जाए तो हमारी जिंदगी में बढ़ता जाए खुदावंद, हम पीछे हटते हैं तेरे पाक रूह को वेलकम करते हैं अपने जिंदगी में, सोचों में, ख्यालों में खुदावंद, क्योंकि तू अजीम खुदा है, मेहरबान खुदा है, रहम तरस से भरा हुआ खुदावंद है। आपकी शुक्र गुजारी करते हैं खुदावंद, अपने हाथ को बढ़ाए रखना शुरू से आखिर तक, बड़ी मदद सहायता रहनुमाई करना। मसीह का खूबसूरत जलाली बाबर का नाम लेकर आपकी Amen, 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 hallelujah, praise you Lord Jesus Christ, thank you Father, thank you Son, thank you Holy Spirit. Psalm 64 verse 5 say, happy are those whose help is the God of Jacob's, whose hope is in the Lord their God, who made heaven and earth, the sea and all that is in them. Thank you Father, who keeps faith forever. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you that you are the creator of us all. Thank you. We honor and praise and glorify your name, Lord. Hamare sath Pastor Irfan ne hame join kiya tha. Wo abhi mere khayal chale gaye hain. To aaiye hum khudaman ki prasish ko jari rakhenge. Phir uske baad hum kalam ke liye dua karenge. Phir course kaayenge. To aaj ka khudaman ka kalam jo hamare saath bayan karne wale hain, wo hain Pastor Fiaz Amin. आज वो खुदावंद का कलाम बयान करेंगे और खुदावंद के कलाम की खिदमत करेंगे। तो हम खुदावंद की वर्शिप में एक गीत गाएंगे, फिर उसके बाद हमारे साथ आज पहली दफा हमारी सिस्टर
है ना शरफ है, उन्होंने हमें न्यू जर्सी से ज्वाइन किया है. मैं उनसे कहूंगी कि अगर वो खुदावंद के कलाम के लिए दुआ करें, फिर उसके बाद एक कोर्स आएंगे तो फिर हम खुदावंद के कलाम की तरफ पढ़ेंगे. तो आइए मैं एक गीत गाऊंगी. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise, we pour out our praise to you only. Holy are you, Lord. You gave life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise, we pour out our praise to you only. Holy are you, Lord. All the earth will shout your name, these hearts will cry, these bones will sing, how great are you, Lord. Oh, all the earth will shout your name, these hearts will cry, these bones will sing, how great are you, Lord. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise, we pour out our praise to you only. Holy are you, Lord. Amen, amen, hallelujah. कल जब मैं स्टडी कर रही थी तो मैं हिब्रू वर्ड स्टडी कर रही थी. हालेलुया, हालेलुया जो हिब्रू वर्ड्स है, हम इंग्लिश ट्रांसलेटेड है हिलू, हिल हिलू, हिलू मीन प्रेज एंड या मीन इज द शॉर्टन फॉर्म ऑफ यहोवा. सो प्रेज यहोवा, जब हम कहते हैं ना प्रेज द लॉर्ड, दैट्स मीन हालेलुया. सो हिब्रू में अगर प्रेज द लॉर्ड कहते हैं तो वो हिलूया कहते हैं, मीन प्रेज द लॉर्ड. H-E-L-L-U, Hilu, and Y-A-Ya, Ya mean Yahweh. So hallelujah, praise the Lord, hallelujah. अभी हमारे साथ सिस्टर हैना शरफ है, मैं उनसे कहूंगी कि वो खुदा उनके कलाम के लिए दुआ करें. Thank you, Lord Jesus. Lord, we come before you with a thankful heart. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. What a wonderful thing that your children are present. And thank you for giving us your presence. It doesn't matter how far we are from each other. Yes. But Lord Jesus, your presence is among us because you dwell in our hearts. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. And thank you that your presence is an open door. We do not have to take any appointment when we have to go to any congressman, any president of any country or any. We need appointment. You are the King of Kings, Lord of Lords, and you have an open door policy for your children. Yes. Oh, thank you, Jesus, that we can come to your presence anytime, day or night, anytime. Thank you, Jesus. Thank you for loving us so much. Lord Jesus, at this time, we take refuge of your cross and we give every person who's joining on this Zoom meeting, we give into your care, Lord Jesus. You take charge of every heart, every tongue, every ear, every eyes. Lord Jesus, we give into your control. We submit ourselves into you. And Lord Jesus, I especially pray for your servant
who's going to deliver the word. Lord Jesus, you be with him, take charge of him. Lord Jesus, cover him with your precious blood from head to toe. And Lord Jesus, I ask that he may speak what you give it to him. And we may hear what you want us to hear. Lord Jesus, we may not hear anything. You guard our ears, guard our eyes, so we can be attentive to you, Lord Jesus. Our focus may not be any person here, but you. Our focus may be on you and your word. Thank you, Jesus. Thank you for giving us this living word so we can receive life. So at this time, again, I give your servant into your hands, Lord Jesus. He may deliver what you have given it to him for ourselves. Lord Jesus, he may not increase any word and he may not remove any word what you have given it to him. So bless him abundantly and continue to bless him and continue to use him mightily for your glory. In Jesus' mighty and matchless name I ask. Amen. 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 अभी हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर फयाज अमीन है. आइए हम अपने माइक अनम्यूट करके खुदा उनके कलाम को वेलकम करेंगे अपने दरमियान और खुदा उनके खादम के लिए भी हम उनको भी वेलकम करेंगे. खुदा उनके कलाम के लिए तालियां. थैंक यू. थैंक यू सिस्टर जी. आप सबको मेरी तरफ से सलाम हो. सलाम. आवाज आ रही मेरी? जी आ रही है आपकी आवाज. थैंक यू. खुदावंद की मर्जी है. देखो मैं कलाम देना नहीं चाहता लेकिन खुदावंद जो है वो कलाम मुझसे लेना चाहता है. तो मैं खुदावंद की मर्जी के आगे सरेंडर हो गया हूँ, झुक गया हूँ. खुदावंद ने आवाज दी है और मैंने लबैक कहा है. हालांकि इंटेंशनली आई एम नॉट रेडी लेकिन खुदावंद की आवाज के आगे हम झुक गए हैं. उसने बुलाया है. तो आज शाम हम देखते हैं कि जब खुदावंत का बंदा हिजकीएल उस पर रोया नाजल होती है. एक किताब है पूरी बाइबल में जो हिजकीएल के नाम से है. और हम देखते हैं कि जब यरूशलम से जो सीरी की तरफ जाते हैं लोग बाबल में और फिर हिजकीएल जो है यरूशलम के लोगों के लिए भी पैगाम देता है. और इसी तरह जब वो 70 साल बाबल की सीरी में रहते हैं और वहां पर जब वो कुछ लोग रहते हैं तो उनके दिल जो हैं वहां लग जाते हैं उनकी उनकी सकाफत की तरफ और जो कुछ वो कर रहे होते हैं उनकी तरफ. और इसके जो है खुदा का बंदा उन्हें भी पैगाम देता है. और हम देखते हैं कि जब ये सब कुछ होता है तो ऑलमोस्ट 30 साल उम्र है इसकेल की. और ऐसे फिर वहां पर खुदा जो है से रोया दिखाता है. ये सारी बुक में हम देखते हैं कि रोया है, नबूवत की किताब है, नबूवत करता है. और ऐसे बहुत सारे कुछ चैप्टर्स जो हैं इस तरीके से हैं कि हैकल के कंस्ट्रक्शन की बातें हैं, फिर उसकी डिस्ट्रक्शन की बातें हैं, और फिर जो है मैसेज है जबकि दोबारा खुदा यीशु मसीह इस दुनिया पे आने वाला. इस तरीके से सारा जो किताब है. लेकिन आज मैं आपके साथ हिजकीएल नबी की दूसरी रोया जो है वो शेयर करना चाहूंगा खुदावंद की मर्जी से. खुदावंद जो मुझे अपने अल्फाज देगा, मेरी कोई लियाकत नहीं, मेरा कोई इल्म नहीं, मेरी कोई तैयारी नहीं है, लेकिन खुदावंद जो मुझे हदायत करेगा मैं वो बात करूंगा. और हम देखते हैं कि चैप्टर 8 में जो है मैं इसको पूरा ही पढ़ना चाहूंगा और फिर थोड़ा सा इस पर बात करूंगा अगर खुदा ने टाइम दिया, मौका दिया, अगर हम इसी वक्त में इसको थोड़ा सा सीख सकें. पाकला में लिखा है कि यरूशलम में एक बुत प्रस्ती का दौर है और जो बाबल से जब वापस जाते हैं लोग. लिखा है पाकला में, और छठे बरस के छठे महीने की 5वीं तारीख को यूं हुआ कि मैं अपने घर में बैठा था और यहूदा के बुजुर्ग मेरे सामने बैठे थे कि वहां खुदावंद खुदा का हाथ मुझ पर ठहरा. तब मैंने निगाह की और क्या देखता हूँ कि एक शबी आग की मानद नजर आती है. उसकी कमर से नीचे तक आग और उसकी कमर से ऊपर तक जलवा नूर जाहिर हुआ जिसका रंग सैकल किए हुए पीतल का सा था. और उसने एक हाथ की शबी सी
भिड़ाकर मेरे सर के बालों से मुझे पकड़ा और रूह ने मुझे आसमान और जमीन के दरमियान बुलंद किया और मुझे इलाही रोया में यरूशलम में शमाल की तरफ अंदरूनी फाटक पर जहां गैरत की मूरत का मस्कन था, जो गैरत भड़काती है, ले आई। क्या देखता हूं कि वहां इसराइल के खुदा का जलाल उस रोया के मुताबिक जब मैंने उस वादी में देखी थी मौजूद है। तब उसने मुझे फरमाया, ऐ आदमजाद, आवाज आ रही सही? आदमजाद अपनी आंखें शमाल की तरफ उठा और मैंने उस तरफ आंखें उठाई और क्या देखता हूं कि शमाल की तरफ मजबा के दरवाजा पर गैरत की वही मूर्त मदखल में है। और उसने फिर मुझे फरमाया कि आदमजाद, तू उनके काम देखता है, यानी वो मकरूहात अजीम जो बनी इसराइल यहाँ करते हैं, ताकि मैं अपने मकदस को छोड़कर उससे दूर हो जाऊं, लेकिन तू अभी उनसे भी बड़ी मकरूहात देखेगा। तब मुझे सेन के फाटक पर लाया और मैंने नजर की और क्या देखता हूँ कि दीवार में एक छेद है। तब उसने मुझे फरमाया, ऐ आदमजाद, देखो दीवार खोद। और जब मैंने द्वार को खोदा तो एक दरवाजा देखा। फिर उसने मुझे फरमाया, अंदर जा और नफरती काम वो यहाँ करते हैं देख। तब मैंने अंदर जाकर देखा और क्या देखता हूँ कि हर नौ के सब रेंगने वाले कीड़े और मकरूह जानों की सब सूरतें और बनी इसराइल के बुत गिरदा गिर्द दीवार पर मुनक्कश है और बनी इसराइल के बुजुर्गों में से 70 शख्स उनके आगे खड़े हैं और ज़ज़निया बिन साफन उनके वस्त में खड़ा है और हर एक के हाथ में एक बखूरदान है और खुशबू बखूर का बादल उठा रहा है। तब उसने मुझे फरमाया कि आदमजाद, क्या तूने देखा कि बनी इसराइल के सब बुजुर्ग तरीकी में यानी मुनक्कश कशानों में क्या करते हैं? क्योंकि वे कहते हैं कि खुदावंद हमको नहीं देखता, खुदावंद ने मुल्क को छोड़ दिया है। और उसने मुझे ये भी फरमाया कि तू अभी उनसे भी बड़े मकरूहात जो वो करते हैं देखेगा। तब मुझे खुदावंद के घर के शमाली फाटक पर लाया और क्या देखता हूँ कि वहां औरतें बैठी तमूज पर नोहा कर रही हैं। तब उसने मुझे फरमाया, ऐ आदमजाद, क्या तूने ये देखा है? तू अभी उनसे भी बड़ी मकरूहात को देखेगा। फिर मुझे खुदावंद के घर के अंदरूनी सेन में ले गया और क्या देखता हूँ कि खुदावंद की हैकल के दरवाजा पर आस्ताना पर मजबा के दरमियान करीबन 25 शख्स हैं जिनकी पीठ खुदावंद की हैकल की तरफ है और उनके मुंह मशरक की तरफ है और मशरक का रुख करके आफ्ताब को सजदा कर रहे हैं। तब उसने मुझे फरमाया, ऐ आदमजाद, क्या तूने ये देखा है? क्या बनी यहूदा के नजदीक ये छोटी सी बात है कि वो मकरूह काम करें जो यहाँ करते हैं? क्योंकि उन्होंने तो मुल्क को जुल्म से भर दिया और फिर मुझे गजबनाक किया और देख वो अपनी नाक से डाली लगाते हैं, बस मैं भी कहर से पेश आऊंगा, मेरी आंख रायत ना करेगी और मैं हरगज रहम ना करूंगा, अगरचे वो चिल्ला चिल्ला कर मेरे कानों में आह नाला करें तो भी मैं उनकी नहीं सुनूंगा। पाक कलाम के पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, आमीन। यहां पर हम देखते हैं कि इस रोया में कि यरूशलम में बुत प्रस्ती हो रही है और खुदावंद जो है हिजकिया को रूह में विजन में यरूशलम ले जाता है। वो अपने घर में बैठा है बुजुर्गों के साथ, अपने घर में बड़े आराम से रिलैक्स हैं, लेकिन खुदावंद का रूह उस पर जो है आ जाता है और नॉट फिजिकली स्पिरिचुअली उसे उठाता है, सर के बालों से पकड़ता है। और पाकलाम में लिखा है कि क्या देखता हूँ खुदावंद का हाथ मुझ पर ठहरा और उसने मुझे सर के बालों से पकड़ा, रूह ने मुझे आसमान और जमीन के दरमियान में, आसमान और जमीन के दरमियान में बुलंद किया। वो उड़ता है ख्यालों में जाता है और खुदा जो है उसे कहाँ ले जाता है? यरूशलम की तरफ, अंदरूनी फाटक जहां गैरत की मूरत मौजूद है। उस मूरत को देख कर लोग जो है गैरत भड़क उठती है, गैरत उठती है, इसलिए कि वहां पर बुत रखे हुए हैं, वो बुतों की पूजा कर रहे हैं। और फिर वो कहता है, क्या देखता हूँ कि इसराइल का खुदा जलाल उस रोया के मुताबिक जो मैंने इस वादी में देखी थी मौजूद है। और खुदा का जलाल, खुदा का पाकरू जहाँ हिजकिएल जा रहा है, सब कुछ मौजूद है। और उसने मुझे फरमाया, साहब अपनी आंखें शमाल की तरफ उठा और मैंने अपनी आंखें ठाई और गैरत की वही सूरत मतलब है। फिर उसने मुझे फरमाया, आदमजाद, और क्या हम देखते हैं कि बड़े मकरूह काम है, हर किस्म की बदी है, बुत प्रस्ती है, गुनाह की जिंदगी है,
और सारे चीजें जो है कौम इसराइल करती है, और उसने कहता कि बन इसराइल यह करते हैं ताकि अपने मकदस को मैं छोड़ दूं। क्यों वो लोग बुराई करते हैं, क्यों वो लोग खुदा को तंग करते हैं, क्यों वो लोग खुदा को गैरत दिलाते हैं, वो समझते हैं ये चाहते हैं कि खुदा यहाँ से चला जाएगा, हम ऐसे काम करेंगे खुदा इस जगह को, इस बदी वाली जगह को, इस गुना वाली जगह को जो है, और हम जो गुनाहगार लोग हैं हमसे दूर हो जाएगा। लेकिन कहता है वो हिजकिया को कहता है, खुदावंद हिजकिया को कहता है कि तू इससे भी बड़ी मकरूहात को देखेगा, ऐसी चीजें जिससे घिन आती है, ऐसी चीजें जिससे इंसान को नफरत आती है, वो देख नहीं सकता, बहुत ज्यादा गुनाह है, बहुत ज्यादा बुत परस्ती है, हर तरह की मकारी है। और फिर वो कहता है कि वो मुझे जो था ले गया, हम खास आयत को उसको 15वीं आयत पर देखें, 15वीं आयत में लिखा है, तब उसने मुझे फरमाया आदमजाद क्या तूने देखा, तो अभी उनसे बड़ी मकरूहात देखेगा। फिर मुझे खुदावंद के घर के अंदरूनी सेन में ले गया, क्या देखता हूं कि तकरीबन 25 शख्स जो है वो क्या कर रहे हैं, उनकी पीठ जो है हैकल की तरफ है और उसका मुंह जो है वो मशरक की तरफ है, और मशरक की तरफ रुख करके वो क्या कर रहे हैं, आफ्ताब को सजदा कर रहे हैं। तो बहुत खास आयत है 15वीं आयत। ये जो 24 बुजुर्गों का जिक्र है वो काहिन है, और काहिनों ने क्या किया है, ये यरूशलेम में है, ये हैकल के पास बैठे हैं, हैकल के अंदर बैठे हैं, हैकल के सामने बैठे हैं, इन्होंने अपनी पीठ जो है हैकल की तरफ कर दी है और सूरज की तरफ मुंह किया हुआ है, आफ्ताब की तरफ मुंह किया हुआ है, और आफ्ताब को सीधा कर रहे हैं, झुक गए हैं, खुदा को नहीं मानते। अच्छा इसको आप देखते हैं पहला तवारीख उसके 24 बाब में खुरूज में भी देखते हैं कि वहां पर नाम लिखे हुए हैं 24 बुजुर्गों के जो इसराइल के कबीलों में से चुने गए थे कि वहां ठहरे, हैकल में ठहरेंगे। और ये क्या कर रहे हैं, सूरज को पूज रहे हैं, बुत परस्ती कर रहे हैं। पाकलम में लिखा है कि ना सूरज को, ना चांद को, ना किसी भी जरा में फलकी की पूजा नहीं करनी, उसकी इबादत नहीं करनी। इस किताब उसका 17:3 आयत में लिखा है, सूरज चांद जरा में फलकी में से किसी में जिसका मैंने तुझको हुक्म नहीं दिया ना पूजना। और फिर खुदावंद ने वहां पर सजा भी ठहराई है। इसी 17:5 आयत में लिखा है, जो कोई भी मर्द हो या औरत अगर ऐसा काम करता है उसको घर के फाटकों से बाहर ले जाओ, वो वाजिबुल कत्ल है, उसे संसार किया जाए, उसे मार दिया जाए, और उसे यहूदा साइड के कबीले से निकाल दिया जाए, खारिज कर दिया जाए, सजा भी है। लेकिन ये क्या हो रहा है, रोया में, विजन में हिजकिय्याह को खुदा जो है ले जाता है वहां पर, और हैकल के अंदर ये लोग बैठे हैं और क्या कर रहे हैं, सूरज की पूजा कर रहे हैं। लेकिन ये दुरुस्त नहीं है। सूरज किसने बनाया, खुदा ने। चांद किसने बनाया, खुदा ने। सितारे किसने बनाए, खुदा ने। हमने मखलूक शुदा चीजों को परस्तिश करनी है या खालिक की, हमने खालिक की परस्तिश करनी है, मखलूक की नहीं करनी। पाकलाम और ये हमें हदायत देता है, ये हमें रोशनी देता है। और फिर वो क्या कहता है, 7वीं आयत में देखेंगे, chapter 8:7 में 7वीं आयत में वो कहता है, तब वो मुझे सेन के फाटक पर लाया और मैंने नजर की और क्या देखता हूं कि दीवार में एक छेद है। जब हिजकिय्याह को वो फाटक पर लाता है, एक दीवार है वहां पर, उसमें एक सुराख है, तो खुदावन हिजकिय्याह को कहते हैं सुराख में से देख। वो हिजकिय्याह जो है सुराख में से देखता है, नजर आता है उसे थोड़ा बहुत, ज्यादा नजर नहीं आता, पूरे तरीके से नहीं देख सकता। फिर उसने लिखा है कि तब उसने मुझे फरमाया आदमजाद दीवार खोद, और जब मैंने दीवार को खोदा तो एक दरवाजा देखा, और तोड़ देता है दीवार को, खोद देता है, और अंदर क्या है, एक दरवाजा है। फिर उसने मुझे फरमाया अंदर जा और जो नफरती काम वो यहां करते हैं देख। इसके अंदर चला जाता है, उन नफरती कामों को, बुत परस्ती, हर तरह की हरामकारी, हर तरह की जनाकारी जो है वो करते हैं, वो देखता है। तब मैंने अंदर जाकर देखा और क्या देखता हूँ कि हारनों के सब रिंगने वाले कीड़े और मकरू जानों की सब सूरतें हैं।
ये सांप बिच्छू शेर मेंढे ऐसे नक्शो नगार जो अंदर किए हुए हैं उनको पूजते हैं, उनको देखते हैं, उनके आगे झुकते हैं। और बनी इसराइल के बुजुर्गों में 70 शख्स उनके आगे खड़े हैं। यहाँ पर 70 शख्सों का जिक्र है और ये काउंसिल बनी थी। पुराने अहदनामे में भी, नए अहदनामे में भी इसके बारे में है। 70 लोग एक बड़ी काउंसिल बनी, इस काउंसिल के मेंबर हैं और 70 लोग वहां बैठे हैं। क्या करते हैं आगे हम देखते हैं। 70 शख्स हैं उनके आगे खड़े हैं और ज़ज़निया बिन साफ़न उनके वस्त में खड़ा है। ज़ज़निया बिन साफ़न पाकला में लिखा है और इसको मैंने स्टडी किया। वो कहते हैं जो ज़ज़निया है उसके मैनी है, ज़ज़निया के मैनी है ज़ज़निया, ज़ज़निया जो है जात है यहवा, और निया बिन साफ़न सुनने वाला। और लिखा खुदा जो है सुनने वाला है, खुदा जो है सुनता है, खुदा जो है देखता है। ज़ज़निया बिन साफ़न उनके वस्त में खड़ा है, एक ऐसी हस्ती और जो है उनके दरमियान में है, उन 70 बुजुर्गों के दरमियान में है। और इसको वो भी कहा गया ज़ज़निया, अज़ान भी इसको कहा गया, उसके दूसरे जो हिस्सा है नाम का अज़ान, अज़ान के मैंने सुनना हियर करना। और फिर उसने कहा कि ऐसे जब अज़ान दे रहे तो ऐसे हाथ कप कप बनाते हैं और बोलते हैं ताकि सुना जाए कानों से, ऐसे सुना जाए कानों से, वो सुनते हैं। वस्त में खड़ा और हर एक के हाथ में बखूरदान है और खुशबू बखूर का बादल उठा रहा है। तब उसने मुझे आदम साहब क्या तूने देखा कि बनी इसराइल के सब बुजुर्ग तरीकी में यानी अपने मुनक्कश कशानों में क्या करते हैं। ये इन्होंने क्या होते हैं, कोठड़ियां बनाई हुई हैं, हुजरे बनाए हुए हैं, चैम्बर्स हैं, उन हर एक का लहदा चैम्बर है, हर एक जो है उसमें हम नक्शो नकार किए हुए, हर एक जो है उसको पूजता है, देखता है, उसके आगे झुकता है, कशानों में क्या करते हैं। और वो क्या सोचते हैं अपने दिल में, नेक्स्ट वर्स में लिखा हुआ है क्या सोचते हैं 70 बुजुर्ग और अपने कशानों में मनकश कशानों में क्या करते हैं। क्योंकि वो कहते हैं खुदावंद हमको नहीं देखता, वो वहां पर बैठे हुए अपने कशानों में, अपने हुजरों में, अपने चैम्बर्स में ये ख्याल करते हैं खुदावंद हमें नहीं देख रहा, खुदावंद ने मुल्क छोड़ दिया है। और फिर उसने फरमाया कि तू और भी और ऐसा है, ऐसा है आज भी दुनिया में ऐसा है, जो लोग बुराई करते हैं, जो लोग गुनाह करते हैं, जो लोग सूर्य चांद तारों के आगे झुकते हैं, बुत परस्ती करते हैं, हर बुरा फेल करते हैं, अपने रूम्स में, अपने कमरों में, अपनी सोचों में, तन्हाई में, और सोचते हैं हमें कौन सा कोई देख रहा है, हमें खुदा नहीं देख रहा, तरीकी में जहालत में अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं और सोचते हैं हमें कोई नहीं देख रहा। लेकिन क्या है, उनके दरमियान में 70 बुजुर्ग जो है वो एक जनरल जो है एक कलीसिया की नुमाइंदगी करते हैं और उनके वस्त में जो है ज़ज़निया बिन साफ़न है, वो सुनता है, वो देखता है। और ये लोग समझते हैं अपने अपने हुजरों के अंदर है और कहते हैं हमें कोई नहीं देखता, अगर हम कोई बुराई करते हैं। आज हम क्या करते हैं, आज जमाना क्या कर रहा है, आज सोसाइटी क्या कर रही है, और हमारे जो दिमाग के खाने हैं वहां पर गुनाह है, हमारे दिमाग के खाने में गुनाह है। जब हम सोचते हैं गुनाह को, हम गुनाह करते हैं। हमने इसको पढ़ा था मत्ती की इंजील 5 में कि जिसने सोचा, जो बुरी निगाह से किसी औरत को देखता है वो समझ ले कि उसके साथ जना कर चुका है, वो सोचने से जना हो जाता है, सोचने से गुनाह हो जाता है, सोचने से बुराई हो जाती है। और हमारे ब्रेन के अंदर जो हुजरे खाने बने हुए हैं और हम समझते हैं हमारे ब्रेन को चेंज होने की जरूरत है, हमारी थिंकिंग को चेंज होने की जरूरत है। हम समझ हमें कोई नहीं देखता, हम गुनाह में जिंदगी बसर कर रहे हैं, हम लालच में जिंदगी बसर कर रहे हैं। और खुदा के 10 हुक्मों में से एक में बुत परस्ती ना करना, मेरे अलावा किसी की इबादत ना करना। और वो लोग जो है मुख्तलिफ बुत जो है लालच के बुत बना लेते हैं जिसमें बहुत सारी चीजें आ जाती हैं। और यहाँ पर लिखा है कि उसने मुझे फरमाया कि आदमजात देख कि बनी इसराइल के सब बुजुर्ग तरीके में यानी अपने मुनक्कश कशानों में क्या करते हैं, क्योंकि वे कहते हैं कि खुदावंद हमको नहीं देखता। और यहां पर भी हम देखते हैं, इसकी मैं दोबारा ये पढ़ूंगा कि
ये चौथी आयत से मैं पढ़ता हूँ और क्या देखता हूँ कि वहां इसराइल के खुदा का जलाल उस रोया के मुताबिक जो मैंने उसकी वादी में देखी थी मौजूद है। तब उसने मुझे फरमाया, ए आदमजाद, अपनी आंखें शमाल की तरफ उठा, और मैंने उस तरफ आंखें उठाई और क्या देखता हूँ कि शमाल की तरफ, क्या देखता हूँ कि शमाल की तरफ, और मैंने उसकी आंखें उठाई, क्या शमाल मजबा के दरवाजा पर गैरत की वही सूरत मदखल पर है। और मैंने फिर फरमाया, ए आदमजाद, उनके काम देखते हैं, यानी वो मकरूहात अजीम जो बनी इसराइल यहाँ करते हैं, अपने मकदस को छोड़कर उससे दूर हो जाओ तो भी उन्हें बड़ी मकरूहात है। तब वो मुझे सेन के फाटक पर लाया और मैंने नजर की और क्या देखते हैं, द्वार में एक छेद है। और ये मैं पढ़ना चाहता हूँ, आई एम सॉरी, 13 आयत। और उसने मुझे ये भी फरमाया कि तो अभी उनसे भी बड़ी मकरूहात जो करते हैं देखेगा। तब मुझे खुदावंद के घर के शमाली फाटक पर लाया और क्या देखता हूँ कि वहां औरतें बैठी तमोज पर नोहा कर रही हैं। औरतें बैठी हैं, रो रही हैं तमोज पर। तमोज क्या है? तमोज जो है वो बुत है, किस्म का एक बुत है। और कहते हो उसका वो मर गया है, डेड हो गया, फना हो गया है, और उस पर रो रही हैं, रो रही हैं। और सारी ये यहूदी औरतें हैं जो उस पर रो रही हैं, और ये सारी जो हैकल के करीब है, हैकल के अंदर है, और इनकी सोच में, इनके ख्याल में जो है कि जब तमूज जो है, तमूज के मैनी है वो जो लाइफ और जो है वेजिटेशन, या जैसे हम कहें ग्रीनरी हो जाती है। और वो कहते हैं वो स्प्रिंग का सीजन है, वो अभी डेथ हुई है स्प्रिंग के सीजन में, अभी जो है 8 सितंबर में जो डेट बताई गई है उसके मुताबिक, और फिर जो जब वो खजा खत्म होगी और फिर हरियाली हो जाएगी, फिर जिंदगी हो जाएगी, और उसकी जो वाइफ है शुरू इस्तारूत जो है वो देवी जो है उसको वो फिर निकालेगी, और फिर हर साल ऐसे होगा वो मर जाएगा और फिर हर साल ऐसे बाहर आएगी। ऐसे क्या ऐसा होता है? ऐसा नहीं होता। और ये सारी बुत प्रस्ती है। और क्या है कि यहूदी औरतें वहां पर रो रही हैं, नोहा कर रही हैं। और फिर जो है खुदा जो है ऐसे फिर दिखा, फिर अगली आयत 15 आयत, तब उसने मुझे फरमाया, वो हमने पढ़ा है इसको पहले, 25 जो लोग हैं, 25 शख्स जो है वो हैकल की तरफ पीठ करके बैठे हैं और सूरज को सीधा कर रहे हैं। और ऐसी सारी मकरूहात को जब वो देखता है तो बड़ा परेशान होता है, बड़ा परेशान होता है। खुदावन जो है वो कहता है कि देख, मैं इन पर हरगिज रहम नहीं करूंगा, मेरी आंख कोई रायत नहीं करेगी, वो चलाएंगे, आहो नाला करेंगे तो भी मैं उनकी ना सुनूंगा। लेकिन आज शाम जो हमारे लिए पैगाम है, हमें चाहिए कि अपनी जिंदगी को बदलें, अपनी जिंदगी को चेंज करें, अपनी सोचों को चेंज करें। अब ये ना सोचें ताकि अब सोच, जब हम सोचते हैं वही हम करते हैं, जो हम इरादा करते हैं वही हम करते हैं। हम दिल दिमाग से सोचते हैं, इरादे करते हैं, फिर वही काम करते हैं। अगर हम खुदा की तरफ जाते हैं वो भी हम अपने ब्रेन से सोच के जाते हैं, अगर हम बुराई की तरफ जाते हैं वो भी हमारा यहीं से होता है। हमें अपना माइंडसेट चेंज करने की जरूरत है। हमें पाकलम कहता है कि हमें अपने अकल की रूहानी हालत में नए बनते जाओ, हमें नए बनने की जरूरत है। अगर हम खुदा के करीब जाना चाहते हैं तो हमें इन सारी बातों को छोड़ना पड़ेगा। पाकलम बताता है कि खुदा हमारा टेस्ट लेता है, खुदा हमारा इम्तहान लेता है, खुदा हमें परखता है बहुत सारी बातों से। पाकलम में लिखा, खुदा हमारे ख्यालों को जानता है। जबूर की किताब में खुदा हमारे ख्यालों को जानता है, जबूर 7 उसकी वर्स 9 में खुदा हमारे ख्यालों को जानता है। और इफिसियों 4:22 उसकी 22 और 4:23 आयत में लिखा है, और अपनी अकल की रूहानी हालत में नए बनते जाओ और नए इंसानियत को पहनो जो खुदा के मुताबिक सच्चाई और रास्तबाजी और पकीजगी में पैदा की गई है। हमें नया होना है, हमें अपने आप को चेंज करना है। और रोमियों 12:2 उसकी 2 आयत में लिखा है, इस जहान के हम शक्ल ना बनो। हम क्या देखते हैं जहान में? क्या है? बुराई है। जमाने में क्या है? बहुत ज्यादा बुराई है, बहुत ज्यादा बदकारी है। हमने नए होना है, और हमने अपना खुदा के कलाम को, और खुदा का कलाम जो है वो दिल के ख्यालों और इरादों को जानता है। और वो लोग वहां बैठे हैं अपने हुजरों में, अपने अपने रूमों में, तरीकी में, और समझते हमें कोई नहीं देखता। लेकिन पाकलाम बताता है इब्रानियों 4:12 में, खुदा का कलाम दिल के ख्यालों और रातों को जानता है। खुदा हमारे रातों को भी जानता है। हम जो कुछ सोचते हैं, जो कुछ प्लान करते हैं, इरादे करते हैं, खुदा उनको जानता है।
और जबूर 139 में लिखा है, दाऊद कहता है खुदाया तेरी रूह को मैं बड़ा नस्के की दर्जा वहां, मैं जहां भी जाता हूं वहां पर तू है, मैं बुलंदियों पर जाता हूं वहां तू है, मैं पताल में जाता हूं वहां तू है, मैं समुन्द्र में चला जाऊं वहां तू है, मैं अपने कमरे में रूम में जहां मर्जी चला जाऊं, उठता बैठता जहां भी जाऊं वहां तू है। खुदा हर जगह मौजूद है, खुदा हर चीज को जानता है, सुनता है, देखता है, लेकिन हम अपने तौर पर कहते हैं खुदा मैं नहीं देख रहा। हमें क्या करना है, हमें खुदा की ताबेदारी करनी है, हमें अपने रूहानी बनना है, हम जिस्मानी बातों से निकलकर गोश्त और जिस्म से निकलकर रूह में आना है। अगर हम खुदावंत से कसरत की जिंदगी और हमेशा की जिंदगी हासिल करना चाहते हैं तो हमें जिस्म और अपनी जिस्मानी ख्वाहिशा से निकलकर जो है रूहानी होना है। पहला पत्रस उसका पहला बाब 13 आयत में लिख रहे हैं, इस वास्ते अपनी निकल की कमर बांध लो और शाह और होकर उसके फजल की उम्मीद रखो जो यसू मसीह के जहूर के वक्त ऊपर होने वाला है। हमें अपनी अकल में न्या बनना है, हम अपने कमर को बांधना है, हमें होशियार होना है, हमें तैयार होना है ताकि क्या हो, जब खुदा यसू मसीह का जहूर हो तो फिर उस वक्त के लिए हम तैयार हो जाए, उसके फजल को, उसकी बख्शिश को, उसके तर्स को हासिल करने के लिए तैयार हो जाए। और इस तरफ फिलिपियों में भी लिखा है, फिलिपियों 4:8 में लिखा है, गर्ज है भाइयों, इसको पढ़ना चाहेंगे, अगर वाला को निकाल लेता मैं प्लीज 1 मिनट। फिलिपियों 4 उसकी हम 8 पढ़ रहे हैं, पाकला में लिखा है, गर्ज है भाइयों, जितनी बातें सच हैं और जितनी बातें शराफत की हैं और जितनी बातें वाजिब हैं और जितनी बातें पाक हैं और जितनी बातें पसंदीदा हैं और जितनी बातें दिलकश हैं, गरज जो नेकी और तारीफ की बातें उन पर गौर किया करो। हमें किन बातों पर गौर करना है, हमें किन बातों पर ध्यान देना है, हमें किन बातों को सोचना है, हमें किन बातों का इरादा करना है, किन बातों पर हमने ध्यान लगाना है, मेडिटेट करना है, वो हमें फिलिपियों 4 उसकी 8 में लिखा मिलता है। शराफत की बातें, पाक बातें, पसंदीदा बातें, वो बातें जो हमारे खुदावंद को पसंद आए, वो बातें जो हमारे यस्सु को पसंद आए। इसलिए हमें ऐसा ना हो कि हम जो है ऐसे अपने दिलों में दिमागों में सोचे हमें कोई नहीं देख रहा। खुदा देखता है, खुदा की नजर हर जगह पर है, खुदा सुनता है, और जो हमारा खालिक है हमें उसका शुक्र अदा करना है। हमें सूरज हमें लाइट देता है, हम सूरज को एंजॉय करते हैं, हम सर्दी भी एंजॉय करते हैं, हम गर्मी भी एंजॉय करते हैं, हम इन चीजों के आगे हमें झुकना नहीं है, हमें अपने खुदावंद के आगे झुकना है जिसने ये सब कुछ बनाया। हम आम खाते हैं किसी दरख्त से, उसका मतलब ये नहीं है ओ बड़े मीठे आम, बड़े अच्छे आम, अब आए आम हम तो सीधा करते हैं। नो, आम को पैदा करने वाला कौन है, आम को बनाने वाला कौन है, आम को तख्लीक करने वाला कौन है, वो खुदा है। हमें खुदा के आगे झुकना है। इसलिए हमें आज इस वक्त जो पैगाम खुदा की तरफ से मिल रहा है, हम अपनी जिंदगी पर सोचे और खुदा की जो पसंदीदा बातें हैं वो करें, खुदा से अपनी रफाकत को बढ़ाएं, खुदा से अपने रिलेशन को मजबूत करें, ताकि हम उसकी गुरबत में जाकर उससे बरकत और हमेशा की जिंदगी हासिल कर सके। खुदा इस कलाम के वसीले से मुझे और आप सबको बरकत दे, आमीन। आमीन। खुदा उनका शुक्र है इस बहुत अच्छे कलाम के लिए कि हमें नए सिरे से पैदा होना, जैसे यीशु ने कहा है कि जब तक तुम नए सिरे से पैदा नहीं हो सकते, तुम खुदावन की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते। और हमें खुदावन को, खुदावन का जो सबसे बड़ा हुक्म है, जो ग्रेट हुक्म है, कि अपने खुदावन को अपने पूरे दिल, पूरी जान और पूरी रूह से और अपने सारे जिस्म से उसको प्यार कर। खुदावन जो दिलों और गुर्दों को जांचने वाला है, जो रूहों को जांचने वाला खुदावंद है, वो मतलब हमसे चाहता है कि हम हमारे रूह, हमारे दिल, हमारी जान में खुदावंद ही हो, और हमारी रूह, हमारी जान, हमारे जिस्म से होली चीजें निकले जो कि खुदावंद को पसंद है। क्योंकि खुदावंद के साथ चलने के लिए हमें रूह में चलना होता है, ना कि जिस्म में। लेकिन यही तो मसला था हमारे जो एंशिएंट फादर थे, वो उनका ये मसला था कि वो रूह और जिस्म और जान तो खुदावंद के साथ नहीं होता था, लेकिन वो सब रिचुअल चीजें थी, लेकिन खुदावंद को इन चीजों से कोई खुशनुदी नहीं मिलती थी। इसीलिए खुदावंद यीशु मसीह ने आके उसको बहुत ही मतलब अच्छे तरीके से बयान कर दिया। पिछले दिनों में तो हम चौड़े दरवाजे पे चल सकते थे, लेकिन आज के दौर में खुदावंद यीशु मसीह के दौर में, खुदावंद की बादशाही में, अगर हम खुदावंद की कुर्बत में
रहना चाहते हैं तो हमें खुदावन के उस तंग दरवाजे पे रहना है जो कि मतलब यीशु की तरफ जाता है, जो कि खुदावन की तरफ जाता है, जो कि हमें ग्लोरी का ताज देता है। तो हम इस अच्छे पाकलाम, इस अच्छे कलाम के लिए खुदावन का शुक्र अदा करते हैं। मैं फयाज भाई से कहूंगी कि वही दुआ करें, फिर उसके बाद हम अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट और अपनी इंटरसेसर्स प्रेयर्स करेंगे। तो फयाज भाई आप दुआ करें, खुदावन के कलाम के लिए बरकत चाहें और दूसरों के लिए भी बरकत का बायस हो। आइए हम अपनी आंखें बंद करेंगे और खुदावन के आगे झुकते हुए उसकी शुक्रगुजारी करेंगे, इस कलाम के लिए भी शुक्रगुजारी करेंगे, इस वक्त के लिए भी शुक्रगुजारी करेंगे। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाकरू, देखुदान मेरा दिल तेरी शुक्र से भरा है। खुदावन मैं इंसान हूँ, महज एक गर्म हूँ, और पाकरू जब तेरा बंदा यशाया तेरे जलाल को देखता है वो अपने आप को नापाक कहता है, और तेरे जलाल के आगे हम कुछ भी नहीं है। पाखुदा ये तेरा फजल, तेरा तर्स और रहम है कि तू हमें अपने हजूर आने का मौका देता है। देखता हूँ जो कलाम तूने मुझे आज बख्शा, मैंने तेरे लोगों के आगे शेयर किया। खुदा मैं इस कलाम की शुक्रगुजारी करता हूँ, खुदा तेरी आवाज की शुक्रगुजारी करता हूँ, तूने मुझे इस्तेमाल किया, मुझे चुना, मैं इसके लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। पाखुदा मैं होली स्क्रिप्चरी मिनिस्ट्री के लिए तेरा शुक्र अदा करता हूँ। तेरी बेटी नुसरत जो मीटिंग प्रिजाइड कर रही है, मैं उसके लिए तेरा शुक्र करता हूँ। और इस जितने लोग हमारे साथ बैठे हैं इस जूम मीटिंग में, मैं एक एक के लिए बरकत की, सेहत की, तंदुरुस्ती की दुआ करता हूँ। पाखुदा आपके कलाम खुदावन सबके लिए बायसे बरकत हो, जो हमारे इरादों को बदल सके, जो हमारे बुरे ख्यालों को बदल सके, जो हमारी बुरी सोचों को बदल सके। खुदावन हम इस तरीके से ना सोचें ना समझें कि हमें कोई नहीं देखता, हम बड़े ऐसे बड़े खुफिया जगह पे बैठे हैं, हमें कोई नहीं देखता, लेकिन खुदावन तू देखता है, तू हमारे अंदर है। इसलिए पाकलाम में लिखे तुम खुदा का मकदस हो, खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है। खुदावन तेरी नजर, तेरी आंख, तेरी रूह हर जगह मौजूद है। खुदावन तौफीक दे कि हम इस कलाम को सुनकर अपनी अकल में, अपनी रूहानी हालत में नए बनते जाए। तू हमारी जिंदगियों को चेंज कर दे इस सुरा से, आज के कलाम के वसीला से, और जितने लोग इस कलाम को सुने खुदावन तू उनको नई जिंदगी देना, नया दिल देना, नई सोच देना, ताकि वो तेरे कलाम के मुताबिक, तेरी पसंदीदा बातों के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर कर सके, वो जिस्म को छोड़कर रूहानी जिंदगी में आ जाए। और पाकलाम में लिखा है कि ऐ खुदा, ऐ बाप, जैसा तू जलाली है वैसे ही मुझे अपने जलाल में शामिल कर ले। खुदा तू हमें भी तौफीक दे, हम जितने बहन भाई, जितने लोग इस मीटिंग पर है, खुदावन तुम्हें तौफीक दे कि हम तेरे जलाल में शामिल होने के काबिल हो जाए। तैयारी करें, और जब तू अदालत के लिए आए, जब तू बादशाहत के लिए आए खुदावन, हम वहां में उठकर तेरा इस्तकबाल करें और तेरे साथ हों और तुझ में रहें, तू हम में रहे। यीशु मसीह तू हमारे साथ हो, एक एक को छू, एक एक को बड़ी बरकत दे। यीशु मसीह जितने लोग इस हमारे साथ जूम मीटिंग में, इन सब के लिए मैं उम्र की दराजी, पीरी सलामती की दुआ करता हूँ, सेहत और तंदुरुस्ती की दुआ करता हूँ, कामयाबी की दुआ करता हूँ। तू हमारे साथ हो, तेरा पाकरू हम देखें, तेरे जलाल को देखें, पता से भड़कर गलबा दे, और सब कुछ मांगते हैं यीशु के नाम से। आमीन, आमीन। खुदा उनका शुक्र हो। अभी आइए, हमारे साथ प्रोबल हैं, हम प्रोबल सारे इंटरसेसर जितनी दुआएं रिक्वेस्ट हमारे पास आई हैं उनके लिए दुआ करेंगे। हम प्रोबल के साथ मुत्तफिक होकर सारे मिलकर इंटरसेसरी प्रेयर्स करेंगे। प्रोबल अभी रशीद भाई ने मुझे उस बच्चे का नाम नहीं बताया, पास्टर रशीद ने, वो बहुत सीरियस है, हमने उसके लिए दुआ करनी है। फिर हमने मेडिकली कंटिन्यूसली दुआ करनी है। खुदावन ने उसके सारे टेस्ट नेगेटिव हैं, लेकिन वो अभी तक थोड़ी सी उसको ऑब्सेशन है कि वो मीट नहीं खाती, तो कमजोर है। हमने उसके लिए भी दुआ करनी है कि खुदावन उसकी जो भी कोई रूहानी और जो भी कोई स्पिरिचुअल वॉरफेयर उसके अंगेंस्ट हो रहा है, कोई शैतानी काम है, हम उसके लिए दुआ करेंगे। इसी तरह हम सिस्टर लिडिया है हमारे काम से, उनके जो
बच्चे और उनके स्टेप डैड में कुछ लड़ाई झगड़ा रहता है, उनके घर के लिए सुकून की दुआ करनी, उनके रिश्तों के लिए बरकत चाहेंगे हम। और हम इसी तरह और भी कोई हमारी प्रेयर रिक्वेस्ट है तो आप हमें दें ताकि हम सारे मिलकर मुतफिक होकर उनके लिए दुआ कर सकें। तो फयाज भाई, आपकी कोई प्रेयर रिक्वेस्ट है? जी दुआ करें हमारे लिए भी, हमारे सारे बच्चों के लिए, फैमिली के लिए। हाँ जी, तो हम मुसलसल ये मौसम की जो शिद्दत की वजह से लोग बीमार हो रहे हैं उन सब के लिए दुआ करेंगे। खुदावंद के जितने काम हो रहे हैं उन सब के लिए दुआ करेंगे, बल्कि सब के लिए दुआ करेंगे, और उन लोगों के लिए भी जो डार्कनेस में अभी तक हैं, ताकि खुदावंद उन पर अपना रिवाइवल लेकर आए, ताकि वो खुदावंद को कबूल करें और वो भी हमेशा की जिंदगी हासिल करें। तो आइए हम प्रोबल के साथ मिलकर इन सारी प्रेयर रिक्वेस्ट के लिए दुआ करेंगे, और हम सब अपने माइक अनम्यूट करके तो उनके साथ मुतफिक होकर दुआ करेंगे। प्रोबल, आप सुन रहे हैं हमें? प्रोबल आप उधर हैं? चले हम फयाज भाई के साथ मिलकर इन सारी प्रेयर रिक्वेस्ट के लिए दुआ करेंगे। मुझे नाम नहीं याद, चलो मैं सबके लिए दुआ करता हूँ। मैडी तो खास नाम बता दें, एक जो बच्चा सीरियस है उसके लिए। उसका नाम नहीं उन्होंने बताया हमें, और मैडी है, मैडी के लिए दुआ करनी है, लिडिया की फैमिली के लिए दुआ करनी है कि खुदावंद उनके रिश्तों को बहाल करे, और मैडी के लिए कि खुदावंद जो उसकी थोड़ी सी ऑब्सेशन है, जो भी है वो मीट नहीं खाती, उसके लिए उस रूह से उसको निकाले, और सब मौसम के लिए, मौसम की शिद्दत के लिए, लोगों के गले खराब हैं, खांसी हैं सबको, तो सब लोग तो शफा पाए। हाँ जी ठीक है, हम सिस्टर हना शरफ है उनको भी हम सलाम कहते हैं, न्यू जर्सी से हैं, और उनको भी वेलकम करते हैं अपने आज साथ जूम मीटिंग में। तो हमारी तरफ से आपको सलाम हो। थैंक यू, सब बहन भाइयों को बहुत बहुत सलाम मसीह में, और मैं बड़ी शुक्र गुजार हूँ कि नुसरत ने मुझे इस मीटिंग के बारे में बताया, और खुदावंद का शुक्र है, बड़ी खुशी हुई सब बहन भाइयों को देखकर, आपकी जिंदा दिली देखकर। और मुझे ये तो मालूम नहीं है कि आप पाकिस्तान, इंडिया या कनाडा किस इलाका से हैं, लेकिन फिर भी बहुत खुशी हो रही है खुदावंद में सबके साथ मिलकर। मेरी भी एक प्रेयर रिक्वेस्ट, मेरी सर्जरी है इस मंथ के एंड में 29th को, कैटरेक्ट और ग्लोकोमा डबल सर्जरी है, तो मुझे भी दुआ में याद रखें। खुदावंद आपको शफा देगा, हम दुआ करेंगे, हम दुआ में जाएंगे। चले हम ठहरते हैं दुआ में। इब्राहिम, इसहाक और याकूब के खुदा, तू जो वादों का सच्चा और आदल है, और पाक कलाम में तूने हमारे साथ बहुत सारे वादे किए, और तेरे वादे हमेशा पूरे होते हैं, और देख खुदावंद जब हम सच्चे दिल से, पूरे ईमान से तेरे आगे झुकते हैं, तो हमारी दुआओं का जवाब देता है। और दुआओं के जरिए तू मौजात करता है, शिफा को जारी करता है। पाकलाम में लिखा है कि वो अपने कलाम को नाजिल फरमा कर शिफा को जारी करता है। देख दम हम किरानी औरत के ईमान को देखते हैं, जब बड़े ईमान के साथ तेरे आगे आती है, तेरे पकारती है, झुकती है तेरे सामने, तो तू उसकी बेटी से बदरू को निकाल देता है और शिफा को जारी करता है। Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. और इसी तरह खुदावंद जब दो बुद्रू गिरफ्तार शख्स जो कब्रस्तानों में रहते हैं, वो तेरा के मिन्नत करते हैं, चिल्लाते हैं, और तू बुद्रुओं को खुदावंद हुक्म देता है कि जाओ, गो इन द नेम ऑफ जीसस। खुदावंद ये छोटी मोटी बीमारियां तेरे आगे कोई कुछ भी नहीं, कोई अहमियत नहीं रखती। एकदम मैं मौसम की वजह से जो मौसमी खांसी है, बुखार है, बहुत सारे लोगों को खुदावंद मैं उनके लिए सेहत की दुआ करता हूँ, तंदुरुस्ती की दुआ करता हूँ, तो अपनी शिफा को जारी कर, और सारा जो है सर्दी का असर, नज़ले ज़ुकाम, खांसी का असर यस्सु के नाम से जाता है। और एकदम
वो लोग जो डेंगू बुखार में मुबतला हैं पाकिस्तान में, सब के लिए उनके प्लेटलेट्स पूरे हो जाए और उन्हें कोई बुखार न रहे, वो शिफा याबूले। वो नाम पेश किए हैं मेहदी, दूसरों के लिए भी हम दुआ करते हैं जो मीट नहीं खा सकते, जो भी इसको से कोई साइकिल प्रॉब्लम है, कोई भी हेल्थ का इश्यू है, तब हम तेरे तख्त के सामने तेरी स्लीप के नीचे तरफा को रख देते हैं। अपने कैटरिंग का और दूसरी सर्जरी के लिए टेबल पर तेरे मस्ता पर लाए, बरकत देना, और जो भी सर्जरी हो डॉक्टरों को बाप बेटे रूल कुछ के नाम से तारीफ करती है, तेरी प्रशंसा करती है, और आसमानी खुदा है, तू आसमानी लश्करों का खुदा है, सारे लश्कर तेरे आगे झुकते हैं, आसमान उनकी सारी फैमिली के लिए तेरी बरकत को मांगते हैं, उनकी खिदमत के लिए तेरी बरकत को मांगते हैं, रांची में खिदमत करते हैं, उनकी खिदमत को और बढ़ा और मुअस्सर कर ताकि बहुत सारी रूहों को जी सके, के लिए जो कैनेडा में है के लिए बरकत की सेहत और तंदुरुस्ती की दुआ करते हैं, उनके काम काज में, उनके आने जाने में, उनकी आमदरफ्त में तेरा पाक रूप की हिफाजत करे, उनके बेटों के लिए, बहुओं के लिए तेरी बरकत को मांगते हैं, शोहर के लिए सेहत और तंदुरुस्ती की दुआ करते हैं, के लिए उनकी बेटियों के लिए मैं कामयाबी की, जबकि स्टडी करती है यूनिवर्सिटीज में पढ़ती है, पाक रूप के साथ होना, कामयाब करना, जो उन्होंने इरादा किया है, जो सोचा है, उनके मंसूबों को यीशु के नाम से और नुसरत को सेहत, इरफान को सेहत और तंदुरुस्ती देना, काजी पीर इस्लाम की देना, अपने बच्चों के बच्चे देखता हूँ जितने जूम मीटिंग में मौजूद है, मैं इनके लिए मैं तेरा के क्लेम कर दे, जितने लोग बीमार है शिफा जारी कर दे, जो इंटरव्यू देना चाहते हैं रोजगार मिले, जो वो पात्र में जाए उनकी सीवीज को नाम से करते हैं, तब मसा करता हूँ सुनाश्री, और देखदान पे औलाद थोड़े हैं, औलाद नहीं है, औलाद की दुआ करते हैं, अपने आसमान को खोल कर बेटे और मकानों में रहते हैं, तू उनके लिए छत मुहैया करे सुनासी,
और बहुत से बेटे बेटियां जिनके रिश्तों में रिकावट है, यीशु नासरी के नाम से उनके रिश्तों की रिकावट है, हम अपने सारे मसाइल तेरे सामने रख देते हैं, इसलिए तू ही हल मुश्किलात है, तू ही हमारे मसाइल को हल करता है, तुम्हारे जिस्मानी रूहानी मसलों को हल करता है। दुनिया में रहते हुए, इस जिस्म में रहते हुए देखता हूँ तेरी कलीसिया जो है उसको बहुत सारी मुश्किलात का भी सामना है। जिंदगी का ताज हासिल करना चाहते हम तेरे आगे झुके हैं, तू एक एक हमारी दरख्वास्त को, एक एक रिक्वेस्ट को खुदा जो तेरे तख्त के सामने रख ली गई खुदा जवाब देना। पाकर में लिखा है पास पास की दुआ से बहुत कुछ होता है और हमारी दुआएं कभी बेअसर नहीं लौटती है। हम तेरे बातों के लिए भी तेरा शुक्र करते हैं, तेरा शुक्र यीशु, तेरा शुक्र यीशु, तू हमारे साथ हो, एक एक को छू, बड़ी बरकत दे, यीशु के नाम से मांगते हैं। आमीन आमीन। आइए हम खुदा उनकी सिखाई हुई दुआ में शामिल होंगे, सब शरीक होंगे। हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक बना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज मैं दे, जिस तुम अपने किसी को माफ करते हैं तो भी मेरे किसी को माफ कर, मैं इस माश में पड़े दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत कुदरत जलाल हमेशा से तेरे ही है। आमीन। बाप और बेटे रोक उसके नाम में अभी खुदा में बरकात फयाज भाई अदा करेंगे। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शकत तमाम मुकद्दसीन के साथ, तमाम कलीसियाओं के साथ, और खास तौर पर इस वक्त जितने हमारे बहन और भाई हमारे साथ जूम मीटिंग में मौजूद हैं, इनके खानदान में एक एक फर्द के साथ, और इसी तरह खुदा होली स्पिरिचुअल मिनिस्ट्री के साथ आप से लेकर अब तक आबाद होती रहे। आमीन। शहर यरूशलेम की सलामती हो, इसराइल की सलामती हो, खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुदस के नाम में। May his peace, love, mercy, grace and holy spirit be with us all in the mighty name of Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Amen.